गोल्डन रिट्रीवर वर्सेस ग्रेट डैन। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। गोल्डन रिट्रीवर का ओरिजिन यूके से है। ग्रेट डैन का ओरिजिन जर्मनी से है। गोल्डन रिट्रीवर की स्पीड 40 से 48 किलोमीटर पर आवर होती है। ग्रेट डैन की स्पीड 40 से 48 किलोमीटर पर आवर होती है। गोल्डन रिट्रीवर का वेट 25 से 34 kg तक होता है। ग्रेट डैन का वेट 50 से 82 kg तक होता है। गोल्डन रिट्रीवर की हाइट 51 से 61 सेंटीमीटर तक होती है। ग्रेट डैन की हाइट 71 से 90 सेंटीमीटर तक होती है। गोल्डन रिट्रीवर का लाइफ स्पैन 10 से 12 साल तक का होता है। ग्रेट डैन का लाइफ स्पैन 8 से 10 साल तक का होता है। गोल्डन रिट्रीवर का बाइट फोर्स 220 psi है। ग्रेट डैन का बाइट फोर्स 238 psi है। गोल्डन रिट्रीवर के कलर्स डार्क गोल्डन, लाइट गोल्डन, क्रीम गोल्डन। ग्रेट डैन के कलर्स ब्लैक, ब्रेंडल, फॉन मेंटल। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं।